तुमको अगर जिंदगी में आगे बढ़ना है तो एक चीज की जरूरत पड़ेगी, वो है नॉलेज, ज्ञान। और बुद्धिमान व्यक्ति खुद को कभी ज्ञानी नहीं दिखाता, वो हमेशा सीखने पे ध्यान देता है। वो अपनी कुल्हाड़ी में हमेशा धार लगाते रहता है, अपने आप को हमेशा तैयार करते रहता है। जब भी जहां भी तुम्हें लगे कि तुम किसी से सीख सकते हो, खुद को जीरो कर दो, खुद को उससे कम दिखाओ, क्योंकि जब तुम खुद को किसी से कम दिखाते हो तो सामने वाले के अहंकार को ऊर्जा मिलती है और वो तुम्हें अपने अंदर का छुपा हुआ वो ज्ञान भी दे देगा जिसकी तुम्हें शायद बहुत ज्यादा जरूरत हो।